जस पंजाबी देख रहे सारे दर्शकों का जी आया नू मैं तुहाडे नाल हरकीरत सिंह आलूवालिया लैके हाजिर हाँ जी तुहाडा हरमन प्यारा शो अज का मुद्दा यूके ते यूरोप दे विच वसदे सारे व्यूअर्स नू मेरी तरफों प्यार भरी सत श्री अकाल। दोस्तों कोशिश होंदी है इस प्रोग्राम दे विच असी उन्हां इशूज़ की गल करिए उन्हां मसलों की गल करिए जो कि इंटरनेशनल अते नैशनल प्लेटफॉर्म के उत्ते गंभीर विषय बने हुए हैं और तुसी इस मुतलक मैनू अपने सुझाव फीडबैक्स भी देने हो info@justbroadcasting.com के उत्ते harkeerat@justbroadcasting.com के उत्ते तुसी लिखते भी हो और मैं तुहाडे सारे ईमेल्स का और तुहाडे सारे फोन कॉल्स का और तुहाडे सारे वैल्यूएबल फीडबैक्स अते सजेशनस का धन्यवाद करदा उन्हां दा वेलकम करदा। इस मुतलक तुसी अपने जिहड़े ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਸੋਚਣ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਅਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸਿਰ ਮੱਥੇ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਪਰਟੀਕੂਲਰ ਜਿਸ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਸ ਮੁੱਦੇ ਨੂੰ ਇਹ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪਲੈਟਫਾਰਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਬਣਾਏ ਇੱਕ ਡਾਇਲੋਗ ਬਣਾਏ ਔਰ ਪਬਲਿਕ ਡੋਮੇਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿੱਥੇ ਨਾ ਕਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਹੋ ਸਕੇ। ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਜ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹੀ ਮੁੱਦਾ ਉਹੀ ਇਸ਼ੂ ਉਹੀ ਵਿਸ਼ਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਜਿਸ ਉੱਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਵਿਚਾਰ ਵਟਾਂਦਰਾ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੈਂ ਸੁਝਾਅ ਵੀ ਜਾਣਾਂਗਾ। ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀਗੀ ਸ਼ੁਰੂ 200 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ। ਅੱਜ ਜਿਸ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਜਿਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਮੈਂ ਯੂਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸਦੇ ਆਪਣੇ ਵਿਊਅਰਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। 200 ਸਾਲ ਇਸ ਮੁਲਕ ਨੇ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਾਜ ਕੀਤਾ ਔਰ ਅੱਜ ਮਾਣ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਵਧਾ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ ਜਦ ਤੁਸੀਂ ਇਸੀ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਔਰ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੀ ਇਕਾਨਮੀ ਨੂੰ ਸਟਰੋਂਗ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਇਸ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲਿਜਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਨੂੰ ਔਰ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਮੁਲਕ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਨੂੰ ਹੱਲਾਸ਼ੇਰੀ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ। ਲੇਕਿਨ ਕਈ ਵਿਊਅਰਸ ਔਰ ਕਈ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਹਨ ਉਹ ਨਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਆਇਡੈਂਟੀਫਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਭਾਰਤ ਤੋਂ ਹਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਹਨ ਯੂਕੇ ਤੋਂ ਹਨ ਯੂਰੋਪ ਤੋਂ ਹਨ ਕਿਉਂਕਿ ਵੀ ਵੈਲਕਮ ਆਲ ਅਸੀਂ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਸੁਜੈਸ਼ਨਸ ਆ ਫੀਡਬੈਕ ਆ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਦਿਆ ਕਰੋ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਦਿੰਦੇ ਵੀ ਹੋ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਬਰਤਾਨੀਆ ਸਰਕਾਰ ਦੀ। ਬਰਤਾਨੀਆ ਹਕੂਮਤ ਨੇ 200 ਸਾਲ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਜ ਕੀਤਾ। ਰਾਜ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਸਮਾਂ ਆਇਆ 15 ਅਗਸਤ 1947 ਦਾ 14 ਅਗਸਤ 1947 ਦਾ ਯਾਨੀ ਕਿ 14 ਅਗਸਤ 1947 ਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਆਪਣੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਬਣਾਉਂਦਾ ਔਰ 15 ਅਗਸਤ 1947 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਇੰਡੀਆ ਆਪਣੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਬਣਾਉਂਦਾ ਔਰ ਜਦ ਵੰਡ ਹੋਈ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਦਾ ਘਾਣ ਹੋਇਆ। ਵੰਡ ਤਾਂ ਹੋ ਗਈ ਲੇਕਿਨ ਘਾਣ ਕਿਹਦਾ ਹੋਇਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪ ਪਤਾ। ਔਰ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਜਿਸ ਜਜ਼ਬਾਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਸ ਹਾਰਡਵਰਕ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਸੋਚ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲਬਾਲਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਕੌਮ ਦਾ ਵੀ ਆਪਣਾ ਵੀ ਔਰ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦਾ ਵੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕੀਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਪੰਜਾਬੀ ਜਾ ਕੇ ਵਸਿਆ ਔਰ ਜਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਮਿਹਨਤ ਦੇ ਸਦਕਾ ਆਪਣੇ ਹਿੰਮਤ ਦੇ ਸਦਕਾ ਆਪਣੀ ਸੋਚ ਦੇ ਸਦਕਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾਂ ਰੌਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਕੌਮ ਦਾ ਬੋਲਬਾਲਾ ਕੀਤਾ ਜਸ ਬ੍ਰੋਡਕਾਸਟਿੰਗ ਦੀ ਟੀਮ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਆ। ਗੱਲ ਸੀਗੀ 1947 ਦੀ। 1947 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦ ਵੰਡ ਪਈ ਦੋ ਮੁਲਕ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੰਡੇ ਗਏ
एक मुल्क हो गया पाकिस्तान, एक मुल्क हो गया हिंदुस्तान। तो कोशिश यह भी सी, विच मंग उठी सी कि भाई क्यों नहीं हुण पंजाबियां दे एक अपना देश होना चाहिए, वखरा देश होना चाहिए। तो जिहड़ी उस समय दियां सरकारां सीगियां, उस समय दियां जिहड़े हिमायती सीगे, उस समय दे जिहड़े पैरोकार सीगे, उस समय दे जिहड़े अहुदेदार सीगे, उन्होंने भी यह कोशिश की कि एक सैपरेट असी भी बना लैंदे आ। और जिहड़ी मंग पिछले कई सालों तो खालिस्तान की चलती हुई आ रही है, लेकिन वो हो नहीं सकिया, उस गल नूं अमलीजामा पनाया नहीं जा सकिया। मैं अज का मुद्दा ना तो रेफरेंडम नूं लैके कर रहा, ना तो मैं मुद्दा अज खालिस्तान नूं लैके कर रहा। मैं पहले दर्शकों नूं यह क्लीयर करना चाहना, मैं जो प्रैक्टिकल हुणे होण दे विच है मैं उस दे बारे गल करना चाहना। अज गल इस करके है कि हुण एक नवी तजवीज़ जिहड़ी है वह पाकिस्तान वालों, नवी तजवीज़ इंडिया दे सियासतदान वालों रखी जा रही है। यानी कि मुल्क तां वंडे गए, 1965 वेख लिया, 1971 की लड़ाई वेख ली, कारगिल देख लिया, तीन वॉर्स हो चुकी हैं इंडिया ते पाकिस्तान दे विच। मुद्दा सिर्फ सीगा जी कश्मीर, कि कश्मीर कित्थे जाएगा। पाकिस्तान कहिंदा कि कश्मीर सानू चाहिदा, इंडिया कहिंदा कि कश्मीर साडा ही आ। इस मुतलक आपस दे विच इस दे उत्ते डायलॉग बदस्तूर हजे भी जारी है। समय समय दियां सरकारां बदलियां पाकिस्तान दे विच, समय दियां सरकारां बदलियां भारत दे विच, आपसी रिलेशनशिप जिहड़े ने उन्हां नूं वधिया करन दे लई कई वार दो स्टैप भारत वल्लों रखे गए, कई वार पाकिस्तान वल्लों रखे गए, लेकिन भारत हमेशा इल्ज़ाम लगाउंदा आंदा। और यह होया भी कि जद असी वेखदे हां कि कश्मीर दे विच घुसपैठ हुंदी है पाकिस्तान की तरफों, इन्होंने इल्ज़ाम लगाया भारत ने कि भाई बहुत ज़्यादा घुसपैठ तुसी भारती बॉर्डर दे उत्ते करते हो, जिस करके तुसी जिहड़े बेगुनाह ने उन्होंने भी तुसी नहीं छड्डदे। तो आपसी मतभेद जिहड़े ने 1947 तो बाद हजे तक, यानी कि 71 ईयर्स हो चुके ने लगभग, वो हजे तक जारी ने। सरकारां बदल गईयां, झंडे दे रंग बदल गए, सियासतदान हकूमतां बदल गईयां, लेकिन कहन दा भाव है कि हुण अगे की। यानी कि मैं हुण तुहानूं प्रेजेंट दी गल करां, जो होया सो होया, लेकिन जो हुण प्रेजेंट, जो हुण तस्वीर सामने हैगी है, उस तस्वीर दे पिछे की है वह मैं तुहानूं दस दिंदा। तस्वीर दे पिछे है जी 18 तरीक नूं इमरान खान ने प्रधानमंत्री अहुदे की सहुं चुकनी है। असी एक मुद्दा पहले किया और तुसी उस मुतलक अपने विचार साढ़े नाल सांझे किए थे, 11 अगस्त की डेट सी, लेकिन 11 अगस्त हुण 18 नूं हो गई है। कहण दा भाव है कि हुण एक भगदा मसला इस करके बनिया होया है, इमरान खान एज एन प्रोफेसनल पहला क्रिकेटर सीगे, उस तो बाद सियासतदान ने बने सीगे। पहले उन्होंने अपनी पारी की शुरुआत, अपनी इनिंग्स जिहड़ी है एज एन क्रिकेटर दे तौर पर निभाई, उस तो बाद हुण वो अपनी इस पारी जिहड़ी है सियासी पारी निभाउणगे। उन्होंने कपिल देव नूं ते उन्होंने अपने अजीज मित्र नवजोत सिंह सिद्धू नूं सद्दा पत्र दिता है कि तुसी मेरे इस प्रोग्राम दे विच, इस ओथ सैरीमनी दे विच शमूलियत करो, अपनी हाजिरी भरो। लेकिन हुण इस नूं लैके एक विवाद नया पंजाब दे विच, एक विवाद नया भारत दे विच भगदा जा रहा है, दिन बर दिन भगदा जा रहा है। नवजोत सिंह सिद्धू कहिंदे कि मैनूं आप खुद इमरान खान ने फोन करके बुलाया, और कपिल देव ने कहा कि मैनूं भी ईमेल आई है, मैनूं भी सद्दा पत्र आया। तो जिहड़े क्रिकेटर्स ने इन्होंने हुण मन बनाया कि असी जरूर जावांगे उस सहुं चुक समागम दे विच, लेकिन केंद्र सरकार कहिंदी है कि तुसी पाकिस्तान दे विच क्यों जा रहे हो, जिहड़ा पाकिस्तान घुसपैठ करता है, अतवाद फैलाउंदा है भारत दे अंदर, और अतवाद फैलाउंदा है पाकिस्तान दे अंदर, और जिहड़ी हकूमत है पाकिस्तान की उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी। लेकिन इत्थे विरोधी धिरों वालों यह भी इल्ज़ाम लगाए जाते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी भी तो चले गए सीगे, जब नवाज शरीफ ने फोन पर गल हुई तो उन्होंने कहा कि ठीक है मैं आ जाना,
ते नवाज शरीफ नूं मिलण दे लई प्रधानमंत्री मोदी भी चले गए सीगे ते इक जिहड़ा हुण सियासी पारा एक आरोप प्रत्यारोप की जिहड़ी हुण ए राजनीति कह लईए या फिर इहनूं गल्लां कह लईए एक है सामने हुण आण नूं मिल रही है कि नवजोत सिंह सिद्धू दे जाण दे नाल भारत ते पाकिस्तान दे रिश्ते सुधरणगे क्योंकि एक दोस्त नूं मिलेगा इत्थे ए वी पोलीटिशियन उत्थे ओ वी पोलीटिशियन उत्थे देश दा प्रधानमंत्री ते इत्थे पंजाब दा कैबिनेट मंत्री एक दूजे नूं आपस दे विच मिलणगे हुण सियासी फील्ड दे उत्ते उह कई वार क्रिकेट दी फील्ड दे उत्ते तां मिल चुके ने लेकिन हुण इस वार जिहड़ी मुलाकात होण जा रही है इह सियासी फील्ड है खबरां यह भी सामने आ रही हैं कि नवजोत सिंह सिद्धू नूं हजे तक केंद्र सरकार वालों ग्रीन सिग्नल नहीं मिले जाने लई लेकिन नवजोत सिंह सिद्धू पहुँचे सीगे दिल्ली हाई कमिशन यानी कि पाकिस्तान अंबैसी पहुँचे उन्होंने मुलाकात की कमिश्नर दे नाल उस तो बाद अपने पेपर वर्क की तैयारी कर रहे हैं जाने दे लई कितने ना कितने हुण यह गल्लां सुनन नूं मिल रही है कि नवजोत सिंह सिद्धू नूं बीजेपी वालों रोकया जा रहा कि तुसीं ना जाओ केंद्र सरकार तो हजे अपरूवल नहीं मिले तुहानूं की लगता है कि रिश्तों को सुधारण के लिए नवजोत सिंह सिद्धू कहते मैं इस करके जाना चाहना सब तो पहले तो मैं पंजाब तो आना तो मैं चाहना कि आने वाले समय के 550वां प्रकाश पुरब गुरु नानक देव जी का आ रहा है तो क्यों ना उतों की शुरुआत की जाए कैप्टन अमरिंदर सिंह उतों की नगर कीर्तन कढ़न एक नगर कीर्तन जिहड़ा उतों की चल के भारत तक पहुँचे वो कह रहे हैं कि करतारपुर का जिहड़ा कोरीडोर है असीं खोलना चाहते हैं सीधा ननकाणा साहिब तक ताकि सीधी बस करतारपुर तो सीधी ननकाणा साहिब तक जाए ताकि एक कोरीडोर खुल चुके आपसी मतभेद जिहड़े ने वो सुलझण अमन शांति बहाल होए तो उन्होंने तर्क सामने नज़र आ रहे हैं लेकिन असीं एक रिपोर्ट बनाई है रिपोर्ट मैं तुहानूं जरूर दिखाना चाहना इस मुतलक यह रिपोर्ट की कुछ दस रही है डॉक्टर इमरान खान ते नवजोत सिद्धू दी खेड मैदान दी सांझ तो बाद एक बार फिर सांझ देखण नूं मिलेगी जी हां इस बार मौका थोड़ा वखरा है दोवें साबका खिडारी हुण सियासत च ने इमरान खान ने 18 अगस्त नूं पाकिस्तान दे प्रधानमंत्री वजों सौं चुक समागम ते पंजाब दे कैबिनेट मंत्री नवजोत सिंह सिद्धू नूं सद्दा भेजिया इमरान खान दी पार्टी तहरीके इंसाफ वालों ईमेल जरिए सिद्धू नूं सद्दा भेजिया गया सिद्धू का कहना है कि उन्हां नूं इमरान खान वालों निजी तौर ते फोन करके भी समागम च पहुंचण लई कहा गया है ते ओ इस समागम च शामिल भी जरूर होणगे सिद्धू ने भारत पाक दे संबंध सुधरन दी भी आस जताई है इट इज अ वेरी हंबलिंग थिंग फॉर मी दैट खान साहब रैंग मी अप पर्सनली एंड द रिलेशनशिप दैट वी हैव शेयर्ड फॉर द लास्ट 35 इयर्स हैज एक्चुअली अर्नड द रिस्पेक्ट दैट ही हैज फ्रॉम मी के संबंध सुधरते हैं खून खराबा बंद होंगे और जमहूरीयत जी है पूरी तरह इस्टैबलिश होंगी है कि नहीं वक्त दिखाई नहीं दिता पर बहुत कुछ दिखा दिता लेकिन होप हैगी विश्वास हैगा कि संबंध सुधरन गए और ये जड़ा सेक आ अगदा ये बुझूगी और पाकिस्तान की परसैप्शन बदलूगी और अमन अमान जड़ा कि जमहूरीयत की जरूरत है इस्लामाबाद जान संबंधी रस्मी कारवाई लई पंजाब सरकार दे सकत्तर परसोनल श्री कृपा शंकर सरोज नू कह दिता है सिद्धू मुताबक साबका भारतीय क्रिकेटर कपिल देव नाल उन्हां गलबात कीती है ते उन्हां नू भी सद्दा पत्र मिलिया है सिद्धू कपिल तो इलावा इमरान खान दी पार्टी ने साबका क्रिकेटर सुनील गावस्कर अते अदाकार आमिर खान नु भी सद्दा भेजिया है न्यूज डेस्क रिपोर्ट चस टीवी ता हुन सियासी पारी दी शुरुआत नवजोत सिंह सिद्धू करन जा रहे ने इमरान खान दे नाल जो कि हुन प्रधानमंत्री अहुदे दी सो चुकणगे 18 अगस्त नू तुहानू की लगता इस पारी की शुरुआत किस तरीके नाल हो रही है मैं चाहना कि अज सारे कॉलर्स जो इस टाइम सानू सुन पा रहे ने जो सानू वेख पा रहे ने तुसी जरूर कॉल करो और इस मुतलक मेरे नाल करो अपने विचार सांझे हेठ लिखे नंबर दे उत्ते जल्दी कॉल करके जल्द तो जल्द अपनी कॉल नू क्यू दे विच पाओ और करो अपने विचार सांझे इस ब्रेक तो बाद